आज मैं करने जा रही हूँ समोसों का चैलेंज। देखती हूँ 1 मिनट में कितने समोसे खा पाती हूँ। ये सब तो ऑब्वियसली नहीं खा पाऊंगी। 1 2 3। बहुत गर्म है। किसने कहा है? बहुत गर्म है जो। 30 सेकेंड लेफ्ट। अंदर से खाओगी? हो गया टाइम। टाइम्स अप। बहुत गर्म थे इसलिए नहीं खा पाई, अदरवाइज मैं 3-4 तो खा ही लेती।